जरूर जीतेगी जी। सिरसा की 500 विधानसभाओं में। हाँ जी। तो बीजेपी का क्या रहने वाला बीजेपी का नहीं है जी इस बार। बीजेपी का कांग्रेस ही आएगी, काम कर रही है कांग्रेस पार्टी बहुत बढ़िया जी। जी। कुलदीप सियाग, कहाँ से हो? पीरखेड़ा गाँव है जी। तीरखेड़ा में किसका माहौल लग रहा है अब की बार, कांग्रेस का, बीजेपी का, या कोई अन्य पार्टी? कांग्रेस का माहौल है जी बिल्कुल। कांग्रेस में काफी कैंडिडेट है, तो कौन सा कैंडिडेट आ सकता है? ऐसा क्या कोई मेहनत करने वाला कोई नजर आ रहा है? अगर विधानसभा में अगर आप बात करें जी। तो विशाल वर्मा है जो काफी टाइम से एक्टिव है। जो ओबीसी सेल के पूर्व में चेयरमैन रहे, हाँ जी जी, वो काफी एक्टिव है। काफी एक्टिव है, मिलते जुलते रहते हैं गाँव में, अड़ोस पड़ोस के गाँव में रानिया में घूमते हुए बहुत बार देखा है, जी। बहुत बार मिले हैं, पब्लिक मीटिंग भी लेते रहते हैं। तो विशाल जी को अगर टिकट मिलती है तो क्या आपको लगता है भी वो आपकी समस्याओं का समाधान करेंगे? बिल्कुल करेंगे जी, पढ़े लिखे उम्मीदवार है, यंग है। हाँ जी, क्या नाम है? डॉक्टर कन्हैया जी, कहाँ से हो? टीटू खेड़े जी। अब की बार टीटूखेड़ा से कांग्रेस पार्टी जीती या भारतीय जनता पार्टी? कांग्रेस पार्टी जीती जी। तो कांग्रेस पार्टी का विधानसभा चुनाव में कुछ देखने को मिलेगा? हाँ जी, बहुत बढ़िया, अच्छा रिजल्ट है। तो विधानसभा में कांग्रेस पार्टी के काफी कैंडिडेट है, हाँ जी, तो किसको टिकट मिलने की संभावना है? हम तो कहते हैं विशाल वर्मा बहुत जो को मिलने चाहिए, बहुत अच्छे आदमी है, हमारे मित्र में बहुत काम कर बढ़िया कर रहे हैं, गाँव में जा रहे हैं, सुख दुख में जा रहे हैं, हमारे को तो यही विशाल वर्मा। हाँ जी, विशाल वर्मा। तो विशाल वर्मा के अलावा कोई और कैंडिडेट आए तो? कैंडिडेट तो आए जी बथेरे, वो हम कुछ नहीं कह सकते उनको। लेकिन विशाल वर्मा हाँ जी, हाँ जी, विशाल वर्मा, वो सुख दुख में जाते हाँ जी, हाँ रहते जी, हाँ जी, काफी टाइम से जुड़े हैं। हैं। कौन सा कैंडिडेट पसंद है आपको? विशाल वर्मा जी पसंद है जी, बढ़िया नेता है जी। हाँ, और बढ़िया हर आदमी से रूबरू होते हैं, तो बढ़िया लीडर हैं। और उन्होंने शैलजा जी के लिए जो काम किया उन्होंने लोकसभा इलेक्शन में, वो बहुत बढ़िया किया उन्होंने, ठीक है। और आने वाले टाइम में वो हमारे रानिया से विधायक होंगे, ठीक है। और हम खुद भी उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रचार करेंगे और गाँव में भी जाएंगे उनके साथ और उन्हें विधायक बनाएंगे रानिया से। थैंक यू। कौन सा गाँव है? टीटूखेड़ा से हूँ जी, मनप्रीत नाम है मेरा। तो इनके साथ पूरी सपोर्ट के साथ हम खड़े हैं, 90% वोट टीटूखेड़ा से दिलवाएंगे जी इनको। विशाल वर्मा को? जी सर, ठीक है, धन्यवाद। हाँ जी, क्या नाम है? सत्यदेव, कहाँ से हो? बुन्ना से। बुन्ना गांव में कांग्रेस पार्टी जीती या भाजपा अभी लोकसभा चुनाव में? नहीं, जीती तो वैसे भाजपा ही है, तो 150 वोटों से, जी। मतलब तो ज्यादा मार्जिन है। पिछले मतलब कुछ सुधार हुआ है पार्टी में अपनी में। तो विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी का कौन कैंडिडेट आ सकता है? कांग्रेस पार्टी से अपने तो वैसे तो सक्रिय है विशाल वर्मा मौके पे। अच्छा अच्छा, तो विशाल वर्मा को टिकट मिलती है तो आप बढ़ चढ़ कर मदद करोगे? हाँ जी, खूब जीत जाएगा विशाल वर्मा? हाँ, जीतेगा जी। पार्टी की वैसे भी, पार्टी की तरफ से जो जैसे शैलजा की मदद की थी हमने, जी जी, वैसे भी कांग्रेस पार्टी का जैसे विशाल वर्मा है या कोई अन्य कैंडिडेट आएगा तो हम मतलब फुल सपोर्ट करेंगे। विशाल वर्मा जी सुख दुख में जाते रहते हैं। हाँ, वैसे विशाल वर्मा मौके पे पूरे सक्रिय दुख सुख में शामिल होते हैं, मिलनसार आदमी है, बहुत अच्छे इंसान है। ठीक है, हाँ जी। कौन सा गाँव? बुन्ना है जी, बुन्ना। क्या नाम है? हिम्मत सिंह है जी। क्या रुझान लग रहा है? विधानसभा चुनाव अभी नजदीक है, आने वाले हैं। नजदीक है जी, अपने तो जी सक्रिय तो ये विशाल वर्मा जी है, टिकट मिलेगी तो इनके साथ है। अच्छा, हाँ जी, अगर किसी और को टिकट मिलती है तो? कांग्रेस पार्टी का जो मर्जी हो, मतलब उनकी वोट। कांग्रेस पार्टी को वोट डालना है। हाँ, कांग्रेस पार्टी को वोट डालना है। भारतीय जनता पार्टी में क्या कमी? कमी पड़ी है जी, ये पोर्टल बना रखे है एक अपना अचक्यारन वाला, इसमें युवा के साथ मतलब शोषण हो रही है, कोई मतलब वो नहीं है, रोजगार धांधली हो रही है जी। बच्चों को रोजगार नहीं है, मेन मुद्दा है जी रोजगार का। रोजगार है, जो पार्टी रोजगार देगी उसी को वोट डालेंगे, बस मेन मुद्दा। क्या नाम है जी? शंकर कड़वाल, चक्का गांव से हो जी। तो चक्का गांव में अभी लोकसभा जब चुनाव हुए थे उसमें कौन विजयी रहा था, कांग्रेस या भाजपा? ज्यादा डिफरेंस नहीं था, 150-200 वोट से बीजेपी जीती, लेकिन उन्होंने सारे डेरा डाल दिया था ना, और बाकी कांग्रेस को लगभग 1250 वोट निकले, तो जो कि 100 से 1250 की है। ऐसे अब की बार ऐसा ना हो विधानसभा में डेरा डाल दे? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। हमारा नेता विशाल वर्मा है जी, उनके बुलावे पे हम लगभग 10 से 15 साल से चल रहे हैं जी, और ऐसा कभी नहीं होगा, नहीं होने देंगे। आपको क्या लग रहा है किसको टिकट मिलेगी कांग्रेस से? हम दौड़ में है भाई, विशाल वर्मा जी दौड़ में पूरे, और हमारा प्रयास रहेगा भी टिकट लगभग हमारी तय हो। गांव-गांव का दौरा कर रहे हैं विशाल? बिल्कुल, गांव-गांव दौरा कर रहे हैं, 2007 से लगे हुए हैं, हर गांव में जाते हैं, खेल के मैदान में भी जाते हैं, जैसे गौशाला में जाते हैं, और सुख दुख में शामिल होते हैं, हर जगह जाते हैं। तो विशाल वर्मा जी को अगर टिकट मिलती है भगवान की दया से तो क्या जिता पाओगे? एक तरफा जिता के लेके आएंगे जी, चक्का गांव से? बिल्कुल जी।